सुबह 9 बजे। हाँ सर। बेबी कहाँ हो? सर घर पर ही हूँ। बेबी मेरे घर पर कोई नहीं है, फटाफट आ जाओ, मजे करेंगे। ठीक है सर, मैं सारे डॉक्यूमेंट्स लेके अभी आपसे साइन कराने आता हूँ। जल्दी आओ बेबी। हाँ सर, आज सारी डील फाइनल कर लेंगे, बिल्कुल मैं पहुँच रहा हूँ।